कैरी की रहने वाली हूँ। जब ये लोग यहाँ पर आए, इनकी तवज्जो जो थी वो हमने इस तरफ की कि हमारे यहाँ पे इलाके में हमें एक वॉल की शदीद ज़रूरत है। एक बाउंड्री जो थी वो वहाँ पे लगा ली। यहाँ के फ्लड से हम जो है महफूज़ रह सकें, हमारा जो स्कूल है उसमें छोटे-छोटे बच्चे हैं वो महफूज़ रह सकें। तो इससे हमें ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। उसके अलावा जो आगे जो घर थे वहाँ पे कंस्ट्रक्शन होती रही है। लोग जो वो अपनी वॉल तो लगाते रहे हैं, लेकिन उससे ये कोई भी फ़ायदा नहीं था कि अगर जैसे बारिश होती थी, लोग जो थे उनको ख़तरा लाहक होता था, वो वहाँ पे खड़े हो जाते थे अपने टेरेस पे कि पानी को वो देखते रहते थे, रात होती थी वहाँ पे उनको भागना पड़ता था। और अब ये कि वहाँ पे हमें सुकून का साँस लेने को मिला है। सबसे अच्छी बात ये है कि इनके साथ हमें काम करने में इसलिए बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि इन्होंने हमारी हर जो बात होती थी आते-जाते, मेरा यहीं पे घर है, मैं यहाँ से गुज़रती थी, कोई भी ऐसा मसला होता था, किसी लेबर का होता था, हमने ये देखना था कोई जिसकी एज जो है वो कम एज का ना हो, ये भी हम चेक करते थे। ग्लव्स नहीं पहने, सेफ्टी जैकेट नहीं है, मशीन का ज़्यादा शोर हो रहा है, तो हम फ़ौरन जो थे अपने एमडी साहब को कॉल करते थे। बल्कि ये कि इन लोगों ने हमारी कॉल पे जैसे अगर हमने कॉल की है, फ़रिश्तों की तरह ये हाज़िर हो गए। तो इनके साथ हमें भी काम करके बहुत अच्छा लगे और मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। मेरा नाम है मोहम्मद याकूब। इन्होंने मेरा काम, मेरी ड्यूटी, ये इस काम पर निगरानी और इसको देखभाल, चिकन कि कैसी मैक्सिमम जो काम हो रहा है ये कैसे हो रहा है, क्या चीज़ कैसे वो मटेरियल कैसा डाल रहे हैं और उसमें जैसे कर रहे हैं उसमें कैसे कितना कर रहे हैं कितना नहीं कर रहे हैं। तो इस यही देखभाल थी, उस मटेरियल कैसा डाल रहे हैं, पत्थर कैसे रख रहे हैं, कैसे उसको दीवार को कैसे क्लोज कर रहे हैं, कैसे उसको बजरी या बाकी चीज़ें कैसा मसाला कैसा और पत्थर कितने कितने फैसले पे रख रहे हैं।